बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, मौसम सरमा की आमद है और हर घर में हर उम्र का फर्द खुश्क खांसी के सबब गले की खराश, बलगमी खांसी, नज़ला ज़ुकाम और बुखार में मुब्तला नजर आ रहा है। याद रहे कि खुश्क मौसम में सबसे ज़्यादा तकलीफ दह शिकायत खांसी की होती है, जिससे हर कोई जल्द अज जल्द जान छुड़ाना चाहता है। ख़ास तौर पर बच्चों में ये खांसी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से हमारी अक्सर बहनें ये सवाल करती रहती हैं कि कोई ऐसा नुस्खा बताया जाए जिससे खांसी से निजात हासिल हो सके। आज की वीडियो में हम अपनी बहनों के लिए एक ऐसा नुस्खा बताने वाले हैं कि जिसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह हर तरह की खांसी से निजात हासिल होगी। इस नुस्खे को छोटे भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका खांस कर बुरा हाल है और खांसी से आपकी जान नहीं छूटती, तो आप हमारा यह आजमूदा नुस्खा ज़रूर आजमाएं। इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। खुद भी ये नुस्खा इस्तेमाल करें और अपने बच्चों को भी ज़रूर इस्तेमाल करवाएं। इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। ये नुस्खा आपने कैसे तैयार करना है और कैसे इस्तेमाल करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, याद रहे कि हम आपके लिए जो नुस्खा लाए हैं ये कोई आम नुस्खा नहीं है, बल्कि ये नुस्खा मुस्तनद ज़राए से हासिल किया गया है, जो कि एक मारूफ हकीम साहब का बतलाया हुआ नुस्खा है। इसलिए आपने इस वीडियो को आम वीडियो समझकर मिस नहीं करना और इस नुस्खे का लाजमी इस्तेमाल करना है। हम आपको खांसी का ये ख़ास और आजमूदा नुस्खा भी बताएंगे, लेकिन पहले आपको खांसी की वजूहात के बारे में बताते हैं। याद रहे कि मौजूदा मौसम में खुश्क खांसी आमतौर पर वायरल होती है। ये खांसी ज़्यादातर मौसम के बदलने के दौरान मुतासिर करती है, जबकि इसकी दीगर वजूहात खुश्क हवा में सांस लेना, नज़ला और ज़ुकाम या किसी किस्म की एलर्जी जैसे कि डस्ट एलर्जी भी हो सकती है। मौसम सरमा में खुश्क हवाओं के सबब गले में आने वाली खराशें और खांसी से निजात के लिए तमाम तर कोशिशें की जाती रहती हैं और अक्सर लोग सिरप और गोलियों वगैरह का इस्तेमाल करते हैं और बहुत कम लोग होते हैं जिनको इन अद्वियात से फाका होता है। याद रहे कि खुश्क खांसी बाकी शिकायत के मुकाबले में सबसे ज़्यादा तकलीफ दह होती है। इसके नतीजे में कमर और पसलियों में भी दर्द उठने लगता है, जबकि खांसी की शिद्दत के सबब सर दर्द आम बात है। दोस्तों, ये थी चंद वजूहात और अलामात जो कि खांसी की वजह से देखने को मिलती हैं। याद रहे कि खांसी चाहे खुश्क हो या तर हो, जिस भी किस्म की खांसी हो, ये तकलीफ दह होती है और घर में किसी एक फर्द को भी खांसी हो तो पूरा घर डिस्टर्ब होता है। खास तौर पर जिन बच्चों को या बड़ों को रात के वक्त खांसी होती है, उनकी वजह से घर के तमाम लोगों की नींद भी खराब होती है और घर के लोग ऐसे मरीज से तंग आ जाते हैं। दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अपने आज के नुस्खे की जानिब। ये नुस्खा ऐसा कारआमद नुस्खा है जो दमे जैसे मरीजों के लिए भी काम करता है। याद रहे कि दमे के मरीजों को सांस के मसले के साथ साथ खांसी भी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए दमे के मरीज भी इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। इन हकीम साहब का कहना है कि खांसी चाहे जैसी भी हो, ये नुस्खा हर तरह की खांसी में मुफीद होगा। बच्चों को भी ये नुस्खा दें और बड़े भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। इन हकीम साहब का कहना है कि उन्होंने इंग्लैंड जैसे ठंडे मौसम में अपने मरीजों को ये नुस्खा बताया है और उन मरीजों को इस नुस्खे के इस्तेमाल से फ़ायदा हुआ है। इसीलिए आपसे वीडियो के आगाज़ में भी ये कहा गया था कि ये नुस्खा आजमूदा नुस्खा है और मरीजों का आजमाया हुआ है, लिहाजा आपने भी इस नुस्खे को ज़रूर आजमाना है। सबसे पहले इन चीज़ों के बारे में जान लीजिए जो कि आपको ये नुस्खा तैयार करने के लिए दरकार होंगी। इस नुस्खे के लिए आपको कलौंजी चाहिए होगी, साबित हल्दी चाहिए होगी, देसी अजवाइन चाहिए होगी और मुलेठी चाहिए होगी। बस ये चार चीज़ें आपको इस नुस्खे के लिए चाहिए होंगी। 50-50 ग्राम ये चारों चीज़ें ले लें और इनको अच्छी तरह से खुश्क करने के बाद पीस लें और पीसने के बाद इनको बारीक कपड़े से छान लें और आपके पास ये सफ़ूफ तैयार हो जाएगा। अब सवाल यह है कि आपने ये सफ़ूफ इस्तेमाल कैसे करना है। तो इसका बेहतरीन तरीक़ा यह है कि इस सफ़ूफ को शहद में मिलाकर इस्तेमाल किया जाए। बच्चों को खांसी है तो शहद में ये सफ़ूफ मिलाकर उनको चटाया जाए। हर 2 या 3 घंटे बाद बच्चों को शहद में ये सफ़ूफ मिला कर दें। इंशाअल्लाह हर तरह की खांसी से अफाका होगा। बड़े भी इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को थोड़ी कम मिकदार में इस्तेमाल करवाएं और बड़े इसकी थोड़ी ज़्यादा मिकदार इस्तेमाल करें। दोस्तों, ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है जो हम बड़ी मुश्किल से तलाश करके आपके लिए लाए हैं। यकीन जानिए आप इसको इस्तेमाल करेंगे
तो आपको इसका नतीजा खुद ही देखने को मिलेगा। और आप कमेंट्स करके हमें इस बारे में ज़रूर बताएंगे कि हमारे इस नुस्खे ने काम किया है या नहीं। खुद भी इस नुस्खे को आपने इस्तेमाल करना है और अपने प्यारों के साथ भी ये नुस्खा शेयर करना है ताकि वो भी इस नुस्खे से इस्तेफादा करें। दोस्तों, याद रहे कि ये मौसम ही ऐसा है कि जिसमें खांसी होती है, इसलिए इस मौसम में खुश्क खांसी से परेशान होने के बजाय बेहतर यही है कि कुदरती तरीक़ों को अपनाकर इसका इलाज घर में कर लिया जाए। मज़कूरा नुस्खे के अलावा यहाँ आपके लिए चंद मज़ीद तजावीज़ भी बता देते हैं जिनके ज़रिए आप खांसी से वक्ती निजात पा सकते हैं। माहिरीन की बतलाई हुई ये तजावीज़ मुलाज़ा फरमा लीजिए। माहिरीन के मुताबिक खुश्क खांसी पर काबू पाने और गले की खराश में आराम के लिए नमक मिले नीम गर्म पानी से गरारे करना बेहद मुआविन साबित होता है। नीम गर्म पानी में डिस्प्रिन भी मिलाई जा सकती है। ये अमल दिन में 3 से 4 बार ज़रूर दोहराएं, इससे खांसी में अफाका होगा। खांसी से निजात के लिए उबलते हुए पानी से भाप लेना भी मददगार साबित होता है। लिहाजा खांसी की सूरत में रात को सोने से कबल भाप जरूर लें। खुश्क खांसी से निजात के लिए बार बार पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। नीम गर्म मशरूबात का इस्तेमाल करते रहें, इससे भी खांसी में अफाका होता है। याद रहे कि घर के किचन में मौजूद गर्म मसाला जात में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीसेप्टिक खुसूसियात पाई जाती हैं जो कि गले की खराश और खांसी में मुआविन साबित होते हैं। अगर इन गर्म मसाले जात को चाय के जरिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है, यानी कहवे में गर्म मसाला शामिल कर लिया जाए। दोस्तों, इसके अलावा दिन में 3 बार 2 चम्मच शहद में 4 दाने पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर चाटें तो गले की खराश और खांसी में आराम आता है। इसके अलावा 1 प्याली अंगूर का रस लें और अब उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। माहिरीन के मुताबिक ये खांसी का मौसर तरीन इलाज करार दिया जाता है। माहिरीन का ये भी कहना है कि बादामों की 6-7 गिरियां रात को पानी में भिगो दें, सुबह छिलका उतार कर चीनी और मक्खन के साथ पीस लें और एक मुरक्कब बनाकर खा लें। ये भी खुश्क खांसी के लिए आजमूदा है। माहिरीन का ये मानना है कि थोड़ी सी मिकदार में मुलेठी खा ली जाए तो इससे खांसी काफ़ी हद तक कम हो जाती है और कच्चा अमरूद खाने से भी खुश्क खांसी में आराम आता है। कहा जाता है कि कच्चे अमरूद को चूल्हे पर भूनकर नमक लगाकर खा लिया जाए तो खांसी में आराम आ जाता है। दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।